अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है जैन और आप देख रहे हैं लोकल टेक में आपको खुशामदीद। तो दोस्तों, आज हम जो अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है टोटोलिंक का मॉडल है CP300। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे काम करता है और इसकी 300 Mbps स्पीड है। ये हम जैसे भी मेगाबाइट्स पर सेकंड ये सेंड कर सकता है। आउटडोर CP इसका मॉडल है CP300। तो ये एक चाइना ब्रांड है, जो कि देखिए हमारा कैमरा फोकस कर रहा होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़, तो आप देख सकेंगे कि जो हमारा ये जो CP300 है ये, तो दोस्तों ये इसका जो CP300 मॉडल है। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए इसे काट लेते हैं, ऊपर से रैप कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हमें कंटेंट देखने को मिलता है। वो देखिए दोस्तों, ये आपके सामने हमने रैप हटा लिया ऊपर से इसका अनबॉक्सिंग करने के लिए। ये देखिएगा, ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर दो से ये फॉर्म टाइप जैसे होती है, वो डॉटेड वाले तो नहीं है, ये दूसरी फॉर्म है जैसे नॉर्मली होती है। इसके अंदर जो है ये देखिए पैकिंग, ये जो है इसका एक वन लेयर है, ये इसकी दूसरी लेयर में जो है देखिए ये, और इसके जो अंदर है वो मिला है हमें यूज़र मैनुअल, और ये जो है हमारी प्रोडक्ट इनकी दूसरी प्रोडक्ट के बारे में कुछ इन्फो वगैरह है कि कौन कौन सी प्रोडक्ट है और कैसे कैसे वो काम करती हैं। तो चलिए इसे दोस्तों साइड पर रख देते हैं और साथ ही आते हैं अपने यूज़र मैनुअल की तरफ। यूज़र मैनुअल भी पढ़ने की हमें तो अभी ज़रूरत नहीं है दोस्तों, चलिए इसे भी साइड पर रख देते हैं और हम आते हैं मेन पार्ट्स की तरफ। मेन पार्ट्स में आते हैं हमारे पास दो लेयर, जिसमें एक में POE है, ये देखिए इसमें तो राउटर है, ये अडाप्टर मिला है हमें, अडाप्टर मिलता है जो कि POE में प्लग इन होगा, और साथ ही इथरनेट केबल मिलती है ताकि हम इसे कन्फिगर वगैरह या कनेक्ट कर सके। और ये दो टाइप इन है जिसे हम किसी भी माउंट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बास के ऊपर या किसी भी लोहे के पोल के ऊपर। तो जैसे ये POE है, पावर ओवर इथरनेट। तो चलिए हम इसे काट लेते हैं, उसे अनरैप कर लेते हैं और देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या मौजूद है, इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। बिल्ड क्वालिटी तो इसकी ठीक है, ये देखिए हम टोटोलिंक का ये है, बिल्ड क्वालिटी तो इसकी ठीक ही है। ये बहरहाल जो UBNT के मॉडल आते हैं, UBNT के किसी भी POE से तो हल्की है ये, और क्योंकि उससे थोड़ी सी लो कॉस्ट भी है इसीलिए इसकी ऐसी। और ये आप आते हैं मेन राउटर की तरफ। तो दोस्तों हम आते हैं मेन राउटर की तरफ। मेन राउटर जो है इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है, काम करने की सलाहियत लग रहा है। ये देखिए इसके बार कोड्स वगैरह हैं, ऊपर इसके इंडिकेटर्स लाइट्स वगैरह हैं, इसके सिग्नल्स की, इसकी लैन की, वैन की सब है। ये टोटोलिंक का मॉडल है। इसकी बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ही उम्दा है। बिल्ड क्वालिटी के हवाले से तो दोस्तों जिसकी बिल्ड क्वालिटी है वो UBNT की तरह ही है तकरीबन। ये देखिए इसका जो एडमिन पासवर्ड वगैरह है वो सिंपल एडमिन पासवर्ड है। ये देखिए अगर आप मेरा कैमरा दिखा रहा हो तो ये देखिए यूज़र नेम जो है इसका एडमिन ही है, जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है ज़्यादातर डिवाइसेस का, ज़्यादातर राउटर्स का। दोस्तों बिल्ड क्वालिटी से बहुत अच्छी है। इसका चलिए इसे नीचे से ये जो पैनल है इसका हटा लेते हैं और इसके अंदर देखते हैं क्या क्या कंटेंट हमें मिलता है। इसके अंदर जो है देखिए दोस्तों, एक जो है POE वो लैन अडाप्टर मिलता है जिसे हम POE से कनेक्ट करेंगे, और जो साथ ही है वो इसके जो है ये देखिए दोस्तों, ये इसकी रीसेट पोर्ट है। तो ये देखिए इसमें POE लगाने के लिए, ये इसमें टाइप इन लगाने के लिए, ताकि हम इसे माउंट कर सकें। इसे हम वैसे ही कील वगैरह या किसी भी और किसी चीज़ से होल्डर से लटका भी सकते हैं, क्लिप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे तो बहुत पसंद आई है, लेकिन जो है मैं वैसे जो बेसिकली मैं दिली मुझे पसंद है वो है UBNT के मॉडल तमाम मुझे बहुत पसंद है। तो इसमें दोस्तों यही था, और चले हम इसको एक दफ़ा देख लेते हैं इसमें क्या क्या कंटेंट है। इसमें कुछ खास चीज़ें नहीं है, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, वरना अदरवाइज़ ये देखिए इसमें राउटर्स वगैरह है, स्विचेस वगैरह हैं, इसके लैन पोर्ट है, W लैन केबल। दोस्तों ये देखिए इसका यूज़र मैनुअल है, इसको भी चेक कर लेते हैं इसमें क्या क्या कैसे लिखा हुआ है थोड़ा सा, ताकि हम आसानी होगी हमें इसे कॉन्फ़िगर करने में या इसे माउंट करने में। चलिए दोस्तों यही कुछ इसके अंदर था, कुछ ज़्यादा तो इसमें है नहीं। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अल्लाह के करम से। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा, और हाँ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो को हम इम्प्रूव कर सकें। मैं तो हर वक्त यही कोशिश करता हूँ ताकि मैं आपके लिए अच्छा कंटेंट और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूँ। तो ये कुछ अनबॉक्सिंग की वीडियो थी। तो दोस्तों आपने देखी, वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।